अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब? ठीक है। ये मैं पिछले वाली वीडियो के सेकंड पार्ट से स्टार्ट कर रहा हूँ। मैं आपको इसके फ्यूचर कुछ बताता हूँ। यहाँ पर इसके बाई 8 वॉच फेसेस है, जैसे 1 2 3 4 5 6 7 8 और ये दोबारा से यही आ गए। यहाँ पर अभी हार्ट बीट नहीं चाहिए ये। तो जैसे कि आप देख रहे हैं, मैंने अभी ब्लूटूथ से मैंने इसको कनेक्ट किया है ना, इस वाले मोबाइल से जिससे मैं वीडियो बना रही हूँ। क्योंकि यहाँ पर आ जाऊँ 0, यहाँ पर मैं नंबर डाल रहा हूँ। मैंने कॉल बैक किया, खुद से ये आ गया, खुद से बंद हो गया। अभी यहाँ पर आएगा, लेकिन मैं जिस मोबाइल से वीडियो बने वो मैंने साइलेंट कर दिया है। तो आपको मैं ये रिकमेंड करता हूँ कि इस वॉच को आप ज़रूर बाय कीजिएगा। ये बहुत अच्छी क्वालिटी के इसके लेदर के ये क्या कहते हैं बैंड्स भी है, और इसका पैकिंग क्वालिटी और बड़ी मस्त मुझे लगी है। और ये रहा इसका चार्जर। इसको कुछ इस तरह से फिट करना पड़ता है, या मेरे से लगाओ इस तरह से, और फिर यहाँ पर ये केबल है, फिर चार्ज में इस तरह करो और फिर चार्ज होना शुरू हो जाएगी। ओके, तो व्लॉग भी पसंद, बाय।